अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अज तुहानूं दिखाइए देसी अमरूदां दे बूटे। ते वेखो किंज इन्हां नूं फल लगा होया, किंज फल ना भरोए जांदे। वेखो पक्के ही पक्के ने दाने, वेखो छोटे छोटे पक जाते हैं। देसी बूटे ने ते साइज छोटा छोटा ही हुंदा इहदा। वेखो इधरों लाल भी है, बिचों नहीं लाल होंदे, बाहरों लाल है। ठीक है, काफ़ी अमरूद ने इस बूटे के नाल, ते छोटे छोटे पक गए हैं सारे। इधर भी चेक करा, माशाअल्लाह ये दाने दाने अमरूद ही अमरूद ने। छोटे छोटे पक जाते नारे दे, वेखे ना। ते फल वेखो किन्ना लगा इनू। देसी बूटे की यह जी गल होंदी है, वो किंज पक्के दे, फुल पक्के दे। थले तोते जरा ना आके चिड़ियाँ वो खाते पे ने इत्थे, सारे उन्होंने कुतर कुतर के खाते हैं।